वालेकुम। सबसे पहले तो नाजरीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम भाई और बहनों। आज मैं आपको दिखा रहा हूँ हायर का स्मार्ट इन्वर्टर सीरीज का 14 क्यूबिक फुट का मॉडल, जिसके अंदर क्योंकि बकरीद का सीजन है और लोग जो है वो गोश्त ज्यादा उसके अंदर भरने की कोशिश करते हैं, तो माशाल्लाह 14 क्यूबिक फुट का साइज है और स्मार्ट इन्वर्टर है। इसके अंदर आप अगर इसको बाद में सोलर पे चलाना चाहे तो देखिए लिखा हुआ है सोलर पे भी आप इसको चला सकते हैं। सोलर और ये कंपैटिबल है। टर्बोफैन टेक्नोलॉजी के साथ है, एएसपी स्टेलाइजेशन है, वन टच स्मार्ट लिविंग है और एफडी इन्वर्टर टेक्नोलॉजी है, स्मार्ट सेविंग, स्मार्ट कूलिंग। ठीक है सर। अंदर की हम देखें, इसके शेल्फ की बात करें तो अंदर के शेल्फ माशाल्लाह इसके जो है वो काफी वाइड है, वाइट बॉडी के साथ। दूसरी बात ये गिलास शेल्फ दिए हुए हैं, ग्लास शेल्फ है। और इसके अंदर देखें ये एसपी टेक्नोलॉजी है कि अगर आपने या मिसाल के तौर पे आपने दूध रख दिया या सालन रख दिया तो इसकी जो महक है यानी जो स्मेल है वो आपस में मेल्ट नहीं होगी। प्राइस की बात करें सर तो ओरिजिनल प्राइस जो है इसके वो है 1,03,000 रुपए, लेकिन डिस्काउंट के बाद सिर्फ और सिर्फ ये मैं आपको दूंगा 94,000।